यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 04990 रेवाड़ी से चलकर खलीलपुर, पटौदी रोड, गढ़ी हरसरू, गुड़गांव, पालम, दिल्ली कैंट, दिल्ली सराय रोहिल्ला के रास्ते दिल्ली को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर खड़ी है। May I have your attention please? Train number 04093 from Rewari to Jind via Rohtak, Julana will depart at its scheduled time at 7 hours 10 minutes from platform number 3